रात के ठीक 11:59 पर रोहन अपने नए घर के खाली कमरे में खड़ा था। उस कमरे को हमेशा बंद रखने की सलाह दी गई थी, लेकिन जिज्ञासा जीत गई। जैसे ही घड़ी ने 12 बजाए, कमरे का दरवाजा अपने आप बंद हो गया। अंदर अचानक ठंडी हवा चलने लगी। दीवार पर टंगी पुरानी तस्वीर हिलने लगी, जबकि खिड़कियां बंद थीं। रोहन ने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और देखा, तस्वीर में जो बच्चा मुस्कुरा रहा था वो धीरे धीरे गायब हो रहा था। उसके पीछे से किसी ने फुसफुसाया, अब तुम मेरी जगह हो। अगली सुबह कमरा फिर से खाली था। बस दीवार पर एक नई तस्वीर लगी थी, जिसमें रोहन खड़ा मुस्कुरा रहा था, बिल्कुल अकेला।